यूट्यूब पे बताया गया रास्ता वो बिल्कुल भी नहीं है ये। कितने रास्ते इस जंगल के। सही रास्ता नहीं है यार। गिरा ना ये होके जा रहा गाँव में, वो रास्ता मिल रहा। हाँ तो राज भी पूरी की पूरी है। कहाँ खो गए रे? मेरे ख्याल से ये रास्ता देख आगे जा सकता है। ये देख, ये जो जा रहा है ना, ये देख, ये देख मेरी बात सुन। ये थोड़ा पैरों का चलने का रास्ता है, देख। अरे तो दो चार से नहीं गए होगी क्या? जाके देख वहाँ पे कौन से पेड़ है, 5 पेड़ वाले। 5। अरे यार हाँ झपट नहीं मारना। ठीक है अपन आ तो दे। कुत्ता तो नहीं पेड़ पकड़ेगा क्या? कहाँ है? जंगल देखा कितना बड़ा है रे। यूट्यूब इधर से दूसरे छोर पे निकल जाए। ऐसा तो अमेज़न का जंगल भी नहीं है। 4 जने हैं। नहीं अभी सफाई चाहिए यार। 4 जने तो है अपन। 4 जने 4 दिशा है। खेल जाओ। एक और मेरे को लगा वापस आते तो घूम जाएंगे क्या? मैं यही बैठता हूँ, तुम जाके घूम के आओ। वापस आने में मौत आ जाएगी। नहीं घूमेंगे तो नहीं। सूरजकुंड तो सही है, रास्ता तो सही है। धन्यवाद। वाह बहुत ही कठिन रास्ता है यार। ना पैरों के निशान हो तो थोड़ा तो पता चले। अरे भाई ये घूमना ये यहाँ से थोड़ी आता है क्या? हाँ शिव जी की सवारी ले जा रही है। ये नीचे वाला रास्ता तो नहीं है? वो आबड़ तिबड़ मोड़ के गिर जाएगा। बाइक तो खबर पड़ी, बाइक भी गायब। एडवेंचर वाली जगह है देखो। अरे अपन ऐसी जगह पे नहीं आए कि अलग इलाका नहीं, अपनी राजस्थान। अरे ऊपर जा रहा है। अरे वो उसको ऊपर जान देना। अब अपन को हाँ क्या करें अब? निशान दिख गया? कहाँ है? निशान दिख गया।
जाओ, लाल निशान दिखते हुए। हाँ ये वाला, अरे कहीं पे यही है रे रास्ता। ये रास्ता है। आप भी साथ में फूके और उनको कुछ मतलब माउंटेन ड्यू भी थी ना आज, कुछ तूफानी करती है। हाँ यहाँ पे यहाँ करते हैं, यहाँ अगर स्टे करेंगे तो नाइट स्टे करना पड़ेगा। चलते हैं ना सीधे ही, एक ही रास्ता और कोई रास्ता ही। तू भी आ रहा हो, कोई निशान नहीं है, खाली रास्ता है, वो चढ़ते जाओ। यहाँ आने के बाद ऐसे निशान दिखेंगे, पर ये तो हमको तो बहुत देर बाद दिखे। ये वाला है, हाँ मेरे में से ले लेना मटेरियल। ऐसी जंगल सफारी तो सरिस्का में भी नहीं होगी। पसीने बह गए यार पूरे। लंबे लंबे पड़ के चल रहा है हमारे। 4 बजे तक तो गाड़ी पहुंचना है, गाड़ियों पे। कहाँ है अपन? ऊँट की चाय पीनी, गाय के दूध की चाय पीनी। हम यहाँ ऊँट के दूध की चाय पीनी। ये चाय के बारे में कुछ बताओ भैया। सही बता ना भाई, ऊँट के दूध क्यों नहीं चाहिए? गोल्डन चाय बना। अरे सब यूज किया 3-4 किलोमीटर। हर बार 1 किलोमीटर बढ़ के जाता है। 4 चले 4 बाकी है। अतरो 8 किलोमीटर की।
रास्ता देखो क्या जोरदार रास्ता वही है क्या? 5 किलोमीटर कौन बोला था? गाड़ी आती है, गाड़ी कैसे आती है? वो गाड़ी आती है, धोखा हो गया, गाड़ी आती है। गाड़ी कहाँ से आगे से आगे खड़ी है बाइक है, गाड़ी आती है, गाड़ी से मंदिर तक जाती है। थोड़ा कार आवे क्या है? तो रास्ता जेसीबी जा तो ये रास्ता को बोल नहीं आगे आगे मकान लोग तो सोचिए अपन चल के पता नहीं 7 साल थक चुके हैं यहाँ पे। जो भी यूट्यूब पे पता है इतना गलत रास्ता है वो। और बिल्कुल यूट्यूब पे बताना, मैप के सारे तो बिल्कुल ही बताना है। जिसको दमाओ अस्थमा सांस की बीमारी बिल्कुल मत आना। 2-2.5 घंटे से चलने के बाद भी सूरजकुंड दर्शन नहीं है। तो लोग आते हैं फाइनली महादेव के दर्शन हो गए। रुकने का देख मेरे को कुछ लग नहीं रहा। 3-3.5 घंटे चलने के बाद। बड़ा